Good morning, student. In the previous class, we learn about use of a and an. पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को a और an का यूज़ करना सिखाया था. Today I will teach you vowel sound of a. आज मैं आप लोगों को vowel sound a के बारे में बताऊंगी. a का phonic sound होता है ए. क्या होता है? ए का फोनिक साउंड होता है ए. आज मैं आप लोगों को पहले 2 लेटर वर्ड्स बनाना सिखाऊंगी, उसके बाद 3 लेटर वर्ड्स. ए का फोनिक साउंड होता है ए. अब ए में हम लोग टी ऐड करेंगे तो ए का फोनिक साउंड होता है ए और टी का होता है टा, तो ये हो गया एट. अब यहाँ पे पी ऐड करेंगे तो पी का फोनिक साउंड होता है पा, तो यहाँ पे हो गया ऐप. अब यहाँ पे हम लोग ए में एन ऐड करेंगे तो हो एन का फोनिक साउंड होता है ना, तो ये हो गया एन. अब यहाँ पे ए में हम लोग जी को ऐड करेंगे तो यहाँ पे हो गया जी का फोनिक साउंड होता है गा, तो ये हो गया एग. अब हम लोग 3 लेटर वर्ड्स बनाएंगे. सी का फोनिक साउंड होता है का, ए का फोनिक साउंड होता है ए और टी का होता है टा, तो ये हो गया कैट. अब आर का फोनिक साउंड होता है रा, ए का होता है ए, टी का होता है टा, तो ये हो गया राइट. एच का फोनिक साउंड होता है हा, ए का होता है ए और टी का होता है टा, तो ये हो गया हैट. अब यहाँ पे क्या है? ये कैट, राइट, हैट. अब आगे हम लोग एपी ऐप से 3 लेटर वर्ड्स बनाएंगे. सी का फोनिक साउंड होता है का, ए का होता है ए और पी का होता है पा, तो ये हो गया कैप. अब टी का फोनिक साउंड होता है टा, ए का ए, पी का पा, तो ये हो गया टैप. जी का फोनिक साउंड होता है गा, ए का ए और पी का पा, तो ये हो गया गैप. कैप, टैप, गैप. वी का फोनिक साउंड होता है वा, ए का ए, एन का ना, वैन. सी का होता है का, ए का होता है ए, ना का एन का होता है ना, तो ये हो गया कैन. अब आगे एम का फोनिक साउंड होता है मा, ए का ए, एन का ना, तो ये हो गया मैन. वैन, कैन, मैन. अब यहाँ पे बी का फोनिक साउंड होता है बा, ए का होता है ए और जी का होता है गा, तो ये हो गया बैग. आर का फोनिक साउंड होता है रा, ए का होता है ए, जी का होता है गा, तो ये हो गया रैग. टी का फोनिक साउंड होता है टा, ए का ए, जी का गा, तो ये हो गया टैग. बैग, रैग, टैग. अब इसे क्या बोलते हैं? CAT, कैट, राइट, हैट. यहाँ पे लास्ट में एट. जब हम लोग कैट बोलते हैं तो लास्ट में AT का प्रोनाउंसिएशन होता है. कैट, राइट, हैट. यहाँ पे कैप, टाइप, गैप, वैन, कैन, मैन, बैग, रैग, टैग. तो इस तरह से हम लोग 3 लेटर वर्ड्स बनाएंगे. ये आप लोगों का होमवर्क है. आप लोग इसे अच्छे तरह से घर में बैठकर लर्न करेंगे. अब आगे रीड अलाउड एंड रिंग द ऑड वर्ड ऑड. यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, इसमें से आप लोगों को देखना है कि कौन सा वर्ड अलग है. जो वर्ड अलग है उसमें हम लोग को सर्कल करना है. जैसे कि यहाँ पे है CAT कैट, HAT हैट, RAT रैग, राइट, EZZ एग, MAT मैट. तो यहाँ पे सब में AT लगा हुआ है. जिसमें AT नहीं लगा हुआ है वो ऑड हो गया, वो अलग हो गया, तो उसमें हम लोग को सर्कल करना है, रिंग करना है. अब यहाँ पे है MAP मैप, CAR कार, CAP कैप, TAP टैप, LAP लैप. इसमें अलग कौन है ये आप लोग देख करके उसमें रिंग करिएगा.
VAN वैन, RAN रैन, MAN मैन, PAN पैन, BIN बिन, BAG बैग, TAG टैग, HOT हॉट, RAG रैग, GAG गैग। अब इसमें आप लोग अच्छे से देखिएगा कि कौन सा वर्ड अलग है, जो अलग है उसमें आप लोगों को सर्कल करना है। अब यहाँ पे है राइट द वर्ड दैट राइम्स विद द गिवन वर्ड। इसमें जो मिलता जुलता वर्ड्स, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं। यहाँ पे कैप का पिक्चर दिया हुआ है, यहाँ पे कैप लिखा है। यहाँ पे किस चीज़ का पिक्चर है ये आप लोग को पता है। जिस चीज़ का पिक्चर है उसको आप लोगों को यहाँ पे लिखना है। ये आप लोगों का होमवर्क है। इसे आप लोगों को बुक में भी करना है और 2 टाइम्स आप लोगों को कॉपी में भी करना है। थैंक यू।